गाइस, बहुत ज़्यादा बुरी खबर आ रही है। जापान के फुकुशिमा में 7.6 मैग्नीट्यूड का भूकंप आया है। बहुत ही खतरनाक भूकंप आया है। सुनामी की चेतावनी दे दी गई है। कोस्टल एरिया से सटे हुए जितने भी गांव और शहर हैं उनको खाली कराने का निर्देश दे दिया गया है। बहुत बड़ी सुनामी की आशंका बताई जा रही है। क्या ये क़यामत के संकेत नहीं लग रहे आपको? बहुत ही भयंकर आया। वैसे तो जापान में बहुत ज़्यादा भूकंप और सुनामी आता रहता है, क्योंकि वह एक देश नहीं है, वह एक आइलैंड की तरह है, क्योंकि आसपास चारों तरफ से वह समुद्र से घिरा हुआ है। रशिया और कोरिया में भी हाई अलर्ट घोषित कर दिया गया है। सुई से लेकर हवाई जहाज बनाने वाले देश भी प्राकृतिक आपदा के सामने फेल नजर आते हैं। ये बात तो आपको माननी पड़ेगी, क्योंकि भगवान के आगे, खुदा के आगे किसी की नहीं चलती है। ये बात आपको मानना पड़ेगा। जापान में 7.6 से बड़ा मैग्नीट्यूड का भूकंप आया है। यह मुझे अच्छे संकेत नहीं लग रहे हैं। भगवान करे जापान बच जाए इस सुनामी और भूकंप से, क्योंकि अब यह पृथ्वी और कुछ नहीं झेल सकता। हर तरफ जंग, तबाही, प्रकृति को तंग करते हो। प्रकृति अपना रूप तो दिखाएगी दिखाएगी। भगवान करे सब सही हो जाए। हम सब जापान के साथ हैं।